आज भी मन पड़ुछि से दिनर सही करमंडलर करुण कहानी। राति अधरे खाली चित्कार ही चित्कार शुभुए। किए कर्मक्षेत्र घर को फेरुए तो किए घर कर्मक्षेत्र को जाऊए। सबु बाट शेष हो जाइतिला बाहानगरे। आखि पिछुड़ाके सबुकिछि ओलटपालट होइगला। जेणिके चाहिए खाली गुड़ागुड़ा शब आ प्रशासन ठारू समाजसेवी खोजी चलिले शबर ठिकणा। जेते आंचलिक गणमाध्यम हो बा अंतर्जातीय गणमाध्यम सबुठी सेही गोटिए खबर प्रसारित हैला। सेही दिन से अशुभ दिनटी हैला जून 2 तारिख 2023। हावड़ारू चेन्नई अभिमुखे बाहरी करमंडल एक्सप्रेस बालेश्वर जिला बाहानगा रेल स्टेशन निकट में संध्या समय लाइनच्युत होई अन्य एक ट्रेन को देइथिला धक्का। पर आउ दुईटी ट्रेन आसी बाड़े हो जाइथिले सेही ट्रेन को, जहा फल एक बड़ दुर्घटना रूप नैथिला बाहानगा ट्रेन दुर्घटना। अनेक निरीह जनजीवन चलीगला। राति दिन चलिला उद्धार कार्य। आउ सेही दिन को वर्षे पुरिला हेले मनरु लिपिनी सेही अभुला काल रात्रिर करुण कहानी। ब्यूरो रिपोर्ट स्वतंत्र न्यूज।